रामू एक भोला भाला किसान था। जंगल से लौटते वक्त झाड़ियों में एक अनोखा मुर्गा पाकर हैरान रह गया। अगली सुबह मुर्गे ने सोने का अंडा दिया। अब हर दिन एक अंडा। रामू की किस्मत पलट गई। उसने पक्का घर बनवाया, नई बाइक ली। गांव में चर्चा होने लगी, मुर्गा जादुई है। बच्चे उसे देखने दौड़ते। लेकिन रामू ने कभी लालच नहीं किया। वो मुर्गे को प्यार से रखता, मक्के के दाने, ताजा पानी और खूब देखभाल। रामू समझ गया था कि सच्ची दौलत धन में नहीं है। लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले।